वालेकुम वाइस ऑफ सोल्जर प्रोग्राम में खुशा आज के प्रोग्राम में हम पाकिस्तान आर्मी के में सरबराह जनरल राहिल शरीफ के मुतल बात करेंगे राहिल शरीफ साहब 16 जून 1956 को कोटा के एक ममताज घराने में पैदा हुए उनके बाल का नाम मेजर मोहम्मद शरीफ भट्टी था उनका तालक गुजरात के नवाई गांव कुंजा से था उनके बड़े भाई मेजर शबीर शरीफ शहीद 1971 की पाक भारत जंग में शहीद हो गए थे और उन्हें निशाने हेतर मिला वो तीन भाइयों और दो बहनों में सबसे छोटे हैं उनके दूसरे भाई ममताज शरीफ भट्टी फौज में कैप्टन थे और एक मश्क हादसे के दौरान जलती हुई टैंक से फौजियों को बचाने में बहादुरी पर सितारे बसालत से नवाजा गया जख्मी होने की वजह से उन्हें इब्तदाई रिटायरमेंट मिली वो मेजर राजा अजीज भट्टी जिन्होंने उन्नीस की पाक भारत जंग में शहीद होकर निशान हैदर वसूल किया उनके भांजे हैं

और कोशिश की जाती थी कि उसके खानदान की पहले ही बड़ी कुर्बानियां हैं और उसको फील्ड एरिया में न भेजा जाए वकत के साथ साथ उसको प्रमोशन भी देते और बतौर लेफ्टिनेंट कर्नल उन्होंने फ्रंटियर फोर्स की दो उस वक्त आर्मी मॉनिटरिंग के दौरान उन्हें जिला गुजरावाला का कंट्रोल सौंपा गया था बतौर ब्रिगेड कमांडर उन्होंने दो मुखलिफ ब्रिगेडों की कमांड भी की दो में वो तीस कोर के चीफ ऑफ स्टाफ मुकर्र हुए अफगानिस्तान पर आमरी की हमले के सबब वो अफ पाक अफगान बॉर्डर पर सूरत हाल को संभालने के लिए उस वक्त बलोचिस्तान के कोर हेडक्वार्टर कोटा में चीफ ऑफ स्टाफ के तैनात थे और 2004 में उन्हें मेजर जनरल के केहे पर तरक्की देकर जनरल परवेज मुशरफ ने 11वीं इन्फेंट्री डिवीजन की कमान सौंपी दो साल से ज्यादा अरसे तक डिवीजन की कमांड करने के बाद वो पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी काकुल के कमांडेंट के उहदे पर तैनात रहे जिसके बाद उसको कोर कमांडर गुजरावाला और फिर इंस्पेक्टर जनरल बनाए पाकिस्तान आर्मी की तरबियत और तश्की की हैसियत से खदमात असर अंजाम दी जब जनरल इश्फाक परवेज क्या का छह साल दौर खत्म हो रहा था तो उसकी रिटायरमेंट के बाद एक नए चीफ ऑफ आर्मी का इंतखाब करना था उस वक्त के वजीर आजम नवाज शरीफ जो के पहले ही सबिका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल परवेज मुशर्रफ के हाथों चारों पांव चित्त हुए थे उसके लिए एक नए चीफ ऑफ आर्मी का इंतखाब करना बहुत मुश्किल मरला था क्योंकि माजी में वो कई जनरलों से झटके खा चुके थे तो नवाज शरीफ चाहता था कि एक ऐसा चीफ आर्मी बनाया जाए जो हुकूमत को कंधा भी भी देकर रखे वफादार हो और के कूसरे जबकि लेफ्टिनेंट जनरल राहुल शरीफ तीसरे नंबर पर थे इस मरतबा नवाज शरीफ ने चौधरी निसार के बजाय उस वक्त के वफाकी वजीर जनरल अब्दुल कादर बलोच से मशावरत की वफाकी वजीर जनरल अब्दुल कादर बलोच ने जनरल राहुल शरीफ की

चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाने का ऐलान कर दिया गया यूं जनरल राहिल शरीफ पाकिस्तान के पंद्रह चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनने में कामयाब हो गए